पानी गरम करें, उसमें गुड़ डालें, हरी इलायची पाउडर, अजवाइन, काली मिर्च पाउडर, काला नमक डालें, अदरक का पाउडर डालें। उसको धीमी आंच पे 2 मिनट तक पकाएं। पकाने के बाद कुछ ऐसे टेक्सचर हो जाएगा। उसके बाद उसे रोज़ सुबह शाम आधे चम्मच गर्म पानी से लें। सूखी खांसी, बलगम